हम तुम लोग को बचा लेंगे चंगू मंगू, तुम परेशान ओ। अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अरे तुमको चल बैठ यहाँ पे, यही सुनो साले तुम लोग। वे कोई बात नहीं, तू मेरे पीछे रस्सी खोलना बे, जल्दी खोल यार, रस्सी बहुत टाइट है। आइडिया, तू मेरे जेब से ना माचिस की तीली निकाल। हाँ अब माचिस जला, इसमें तो एक ही है। अरे कोई ना, जला जला जल्दी। अरे हम तो फंस गए भाई। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब